Hello students, your next poem is Dover Beach and poet's name is Matthew Arnold. About the poem, the best of Arnold's poetry is the poetry of self-expression. मैथ्यू आर्नोल्ड की पोइट्री की ख़ास बात ये है कि आर्नोल्ड ने अपनी पोइम्स के अंदर अपने आप को एक्सप्रेस किया है। जो उनकी फीलिंग्स हैं, जो उनके थॉट्स हैं, जो उनकी पर्सनालिटी है, उनको एक्सप्रेस किया है आर्नोल्ड ने अपनी पोइट्री के थ्रू। दैट्स वाई ये बोला गया है कि द बेस्ट ऑफ आर्नोल्ड्स पोइट्री इज़ द पोइट्री ऑफ सेल्फ एक्सप्रेशन. It is steeped in melancholy spirit and carries with it a heavy burden of doubt. कि जो आर्नोल्ड की पोइट्री होती है वो भयंकर निराशा से भरी होती हैं, यानी कि अपना जो वो मेलंकलिक मूड है वो उस मूड को, अपनी उदासी को अपनी पोइम्स के थ्रू शो करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं. एंड कैरीज विद इट अ हैवी बर्डन ऑफ डाउट. और जो उनकी पोइम्स होती हैं उनमें बहुत सारा बर्डन ऑफ डाउट भरा होता है कि वो अपने डाउटफुल नेचर को भी उसमें एक्सप्रेस करते हैं. डोवर बीच इज़ ऑल्सो अ पोएम विथ अ बर्डन ऑफ डाउट. ऐसी ही एक पोएम है डोवर बीच जिसमें भी आर्नोल्ड ने जो अपने डाउट के बर्डन हैं उनको एक्सप्रेस किया है. Immediately after his marriage with Lucy in 1851, Arnold visited Dover in her company. कि लूसी के साथ 1851 में अपनी मैरिज होने के तुरंत बाद ही जो पोइट हैं मैथ्यू आर्नोल्ड वो अपनी वाइफ लूसी के साथ घूमने आए थे डोवर बीच पर. बट द पोइट डज नॉट रोमांटिसाइज द सिचुएशन. लेकिन इस सिचुएशन में भी पोइट ने कोई भी अपना रोमांटिक एस्पेक्ट प्रेजेंट नहीं किया है. ओके, मतलब कोई भी उन्होंने रोमांस के पर्पस से इस पोइम को नहीं लिखा है. सी न्यूली मैरिड कपल है, ओके, और जस्ट मैरिज के जस्ट बाद ही बीच पर घूमने आए हैं, बट फिर भी वो रोमांटिक फीलिंग नहीं एक्सप्रेस की है पोइट ने. जस्ट इसमें भी उसने अपनी निराशा और डाउट्स को ही एक्सप्रेस किया है. ही लैमेंट्स हियर द लॉस ऑफ रिलीजियस फेथ इन द विक्टोरियन एज, दैट इज़ 1832 to 1887. कि यहाँ आकर भी पोइट ने दुख जाहिर किया है, लैमेंट किया है, उसने अपना दुख एक्सप्रेस किया है. दुख किस बात पर कि कैसे विक्टोरियन एज का पीरियड था 1832 to 1887, कि कैसे विक्टोरियन एज में धर्म की कमी हो रही थी और लोगों के मन में जो भगवान के प्रति आस्था थी उसमें भी लॉस हो रहा था, कमी हो रही थी. तो इस पॉइंट पर, इस एस्पेक्ट पर पोइट ने अपनी सैडनेस, अपनी निराशा और अपने डाउट्स को एक्सप्रेस किया है. द मूड ऑफ melancholy as expressed in the poem is quite in harmony with the melancholic sound of the receding waves. कि जो पोइट का मूड है उस टाइम, जो कि बहुत ही उदास है, वो पेसिमिज्म में है, तो अपने इस उदासी भरे मूड को पोइट ने एक्सप्रेस किया है किसके साथ? रिसीडिंग वेव्स की साउंड के साथ. कि जो बीच पर जो समंदर की लहरें हैं जो पीछे को जा रही हैं, तो पोइट को उन लहरों की आवाज़ में भी बहुत दुख और उदासी
नज़र आ रही है। आई एम रिपीटिंग वन मोर टाइम कि पोइट ने अपने उदासी भरे मूड को, अपने निराश मूड को एक्सप्रेस करने के लिए अपने मूड की कंपैरिजन की है समंदर की रिसीडिंग वेव्स के साथ, कि जो समंदर की जो लहरें होती हैं जब सी शोर मीन्स जो समंदर का किनारा होता है उसको छू कर जब वापस जाती हैं तो जो वो आवाज़ करती हैं उस टाइम पर पोइट को उस साउंड में बहुत ही उदासी और निराशा नज़र आ रही है। तो पोइट ने अपने उदासी भरे मूड को उन रिसीडिंग वेव्स की साउंड के साथ कंपेयर किया है कि दोनों में बहुत सिमिलैरिटी हैं, दोनों बिल्कुल बराबर हैं। द रिसीडिंग वेव्स आर सिम्बोलिक ऑफ द लॉस ऑफ मोरल वैल्यूज़। यहाँ पर पोइट के अकॉर्डिंग जो ये रिसीडिंग वेव्स हैं, जो पीछे जाती हुई लहरें हैं, वो सिंबल हैं। सिंबल किस चीज़ का? कि कैसे लोगों में मोरल वैल्यूज़ की, नैतिक मूल्यों की जो कमी हो रही है धरती पर इंसानों के अंदर, उस लॉस का, उस कमी का सिंबल है रिसीडिंग waves. The poet concludes that amidst the decay of all things, love alone stands foursquare against the ravages of time. तो एंड में पोइट ने ये कंक्लूज़न दिया है कि इस तरह के माहौल में जब हर चीज़ ख़त्म हो रही है, लोगों में विश्वास ख़त्म हो रहा है, प्यार ख़त्म हो रहा है, धर्म की कमी हो रही है, परमात्मा में आस्था की कमी हो रही है, मीन्स जब हर एक चीज़ कम हो रही है, घट रही है, ओके, तो इस तरह के एटमॉस्फेयर में सिर्फ़ और सिर्फ लव ही एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को सपोर्ट कर सकती है और उसको चारों ओर हो रही इस तबाही से, इस बर्बादी से बचा सकती है। ओके, सो ये था इस पोइम का इंट्रोडक्शन, डोवर बीच पोइम का। ये इसकी थोड़ी बहुत इन ब्रीफ समरी थी। इसकी जो स्टैंडर्स हैं वो हम कल से स्टार्ट करेंगे, इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेशन। ओके, सो दैट्स इट फॉर टुडे।